सम इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट बर्ड्स। नंबर 1, फ्लेमिंगो नाम का ये पक्षी केवल तभी खाना खा सकता है जब उसका सिर उल्टा हो। नंबर 2, हमिंगबर्ड अकेला ऐसा पक्षी है जो उल्टा उड़ सकता है। नंबर 3, ये ग्लेशियर्स में रहने वाले पेंगुइन 24 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से तैर सकती हैं। नंबर 4, एक नर गोरिल्ला एक दिन में 18 किलो भोजन खा सकता है। नंबर 5, वुडपीकर्स नाम का ये पक्षी जिसे हम कटघोड़वा भी कहते हैं 1 सेकेंड में 20 बार चोंच मार सकता है। नंबर 6, इंसान का डीएनए घोंघे से 70% और चिंपैंजी से 98.4% मिलता जुलता है। नंबर 7, केवल चमगादड़ ही ऐसा स्तनधारी जीव है जो उड़ सकता है। नंबर 8, जेलीफिश धूप में वाष्पित होने लगती हैं क्योंकि इसमें 98% वाटर होता है।